अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब टेलर भाई खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो आज आपके लिए जोजे की A6000 मॉडल की सीविंग मशीन लेके आपका भाई आपकी खिदमत में हाज़िर हो गया है। जिस भी प्यारे भाई को ये वाली चाहिए हो मशीन, नंबर आपके भाई का स्क्रीन पर शो हो रहा है। डिलीवरी जो है ऑल ओवर पाकिस्तान हो जाएगी। ऑनलाइन आप मंगवा सकते हैं बेफिक्र होकर, किसी भी किस्म की टेंशन के बगैर आप हमें ऑर्डर करवा सकते हैं बुक। डिलीवरी ऑल ओवर पाकिस्तान हो जाएगी। नंबर स्क्रीन पर शो हो रहा है, व्हाट्सअप नंबर भी है, कॉल नंबर भी है। डायरेक्ट ड्राइव मशीन है, बोर्ड वगैरह मोटर वगैरह सारा कुछ साथ लगा हुआ है, लेटेस्ट मॉडल के अंदर है। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। ऐसी मशीनें, ऐसी वीडियो देखने के लिए साथ बेल को प्रेस कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। कलर 100% ओरिजिनल कलर है, दानेदार कलर है, अम्पोर्ट की चली हुई है, पाकिस्तानी बिल्कुल यूज़ मशीन नहीं है। प्राइस जानने के लिए कमेंट में रब्ता करें या दिए गए नंबर पर रब्ता करें, फ़ौरन आपको रिप्लाई मिलेगा। डिलीवरी जो है ऑल ओवर पाकिस्तान हो जाएगी। जोजे का नाम भी जो है ये देख सकते हैं शाइन करता है, लाइट इसके अंदर है, चलती हैं जोजे के नाम के अंदर भी। PS पैनल के अंदर है, स्पीड कम ज़्यादा करने का फंक्शन भी है। डायरेक्ट ड्राइव है, बिल्कुल सादा मशीन है, किसी किस्म का कोई कटर वगैरह का फंक्शन नहीं है। लाइट भी इसके अंदर चलती है और मशीन का बेड का कलर भी 100% ओरिजिनल है। ओरिजिनल कलर के अंदर है, ओरिजिनल पेंट के अंदर है। जिस भी प्यारे भाई को चाहिए वो जल्द से जल्द अपना ऑर्डर बुक करवाए। फिरकी वाट वगैरह, ऑयल ग्लास वगैरह भी इसके अंदर लगा हुआ है। रिवर्स हैंडल ये देख सकते हैं, स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं, अप कर सकते हैं। सिंपल से फंक्शन है, बिल्कुल सादा मशीन है। इसको चलाना बिल्कुल आसान है, इसके अंदर ज़्यादा फंक्शन नहीं है, इजीली चलती है। यहाँ से आप इसकी स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं, बस P दबाएँगे स्पीड आ जाएगी। स्पीड कम ज़्यादा करने के बाद S दबाएँगे, स्पीड जो है सेव हो जाएगी। ओरिजिनल स्टिच डायल लगा हुआ है, देख सकते हैं, और जोजे कंपनी का ओरिजिनल सारी चीज़ें लगी हुई हैं। और सर्वो मोटर इसके अंदर लगी हुई है, कापर की ओरिजिनल सर्वो मोटर लगी हुई है, और बॉक्स भी इसका ओरिजिनल लगा हुआ है। बड़ी खूबसूरत और प्यारी मशीन है। जिस भी भाई को चाहिए, जो प्यारा भाई शौकीन है ऐसी मशीनें चलाने का, वो रब्ता कर सकते हैं हमसे। बैक साइड से भी चेक कर सकते हैं, बैक साइड से भी कंडीशन, कलर ओरिजिनल। बॉक्स पैक जैसी मशीन है प्यारे भाइयों, बेफिक्र होकर जल्दी से जल्दी अपना ऑर्डर बुक करवाएं। इस तरह के पीस कभी कभी आते हैं, जब मशीन सेल हो जाती है कुछ भाई फिर रब्ता करते हैं कि यार ये वाली मशीन चाहिए, तो तब तक मशीन जो है सेल हो चुकी है। इसके अंदर लाइट भी है, लाइट के अंदर नीडल पोजीशन का फंक्शन भी है। नीडल आप एक एक टांका भी लगा सकते हैं, ये देख सकते हैं, ये देखें, नीडल ऊपर भी रख सकते हैं, नीचे भी रख सकते हैं, जिस तरह आप चलाना चाहें, जिस तरह आपकी मर्ज़ी हो। तो नीचे से भी चेक कर सकते हैं आप, पंप ओरिजिनल पंप, नीचे से मशीन चेक कर लें, कंडीशन मशीन की, ओरिजिनल शटर लगा हुआ है। किसी किस्म की शटल के अंदर प्ले नहीं है, कोई शाफ्टों के अंदर प्ले नहीं है, बिल्कुल डब्बा बैग जैसी साउंडलेस मशीन है। इसके अंदर ऑयल वगैरह सारा कुछ चलता है। पंप ओरिजिनल लगा हुआ है, पंप आप चेक कर सकते हैं, जाली से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। मशीन बिल्कुल न्यू है, डब्बा बैग जैसी मशीन है, कम चली हुई मशीन है और बाहर की चली हुई है, पाकिस्तानी बिल्कुल यूज़ नहीं है। इसके अलावा जैकी की मशीन है, इसकी वीडियो मैंने लॉन्ग ऑलरेडी डाल दी है, चैनल पर आप देख सकते हैं। जैकी की मशीन ऑटो कटर, ऑटो रिवर्स, फुट लिफ्टर है। ये वाली ख़रीदना चाहते हैं तो कमेंट में रब्ता करें प्राइस जानने के लिए।